क्या आप जानते हैं, दुनिया में कुछ ऐसी जगहें हैं जिन्हें देखकर लगता है जैसे आप किसी सपनों की दुनिया में आ गए हों। न्यूजीलैंड की मिलफर्ड साउंड, तुर्की की कैपाडोसिया और मालदीव के नीले समुद्र दुनिया की सबसे खूबसूरत जगहों में गिने जाते हैं। कैपाडोसिया में हर सुबह सैकड़ों हॉट एयर बैलून आसमान में उड़ते हैं, जबकि मिलफर्ड साउंड के झरने और पहाड़ किसी जादुई दुनिया जैसे दिखते हैं। इन जगहों की सुंदरता देखकर लाखों पर्यटक हर साल यहाँ घूमने आते हैं। ऐसी और अद्भुत जगहों के लिए चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।